छत्तीसगढ़ दंतेवाड़ा रे माओवादी लंका कांड एनएमडीसी खणी अंचल को घेरिले शताधिक माओवादी टिपर हाइवा भली 13टी गाड़ी रे निया लगाई माओवादी नारायणपुर ठारे रास्ता काम को विरोध कर 3टी ट्राक्टर गोटे जेसीबी पोड़ी माओवादी। तेज छत्तीसगढ़ दंतेवाड़ा रे माओवादी लंका कांड घटी एनएमडीसी खणी अंचल को घेरी शताधिक माओवादी केवल सेतिक नुहे टिपर आ हाइवा भली 13टी गाड़ी रे निया लगाई देछनी माओवादी नारायणपुर ठारे रास्ता काम को भी विरोध कर 3टी ट्राक्टर आ गोटे जेसीबी को पोड़ी माओवादी। छत्तीसगढ़ दंतेवाड़ा रे माओवादी माने लंका कांड घटाई अधिक आलोचना करबा आम सहित रही आम प्रतिनिधि देवव्रत साना। देवव्रत निहाती भाव में आपड़ देखु जे जो भली भाव में लाल बाहिनी जो लंका कांड आज घटाई मझिरे मझिरे सेमाने निजर उपस्थिति जाहिर करिबा पाई किछि एभली कांड करूछंती कि देवव्रत? निश्चित भाव निरवता पर पुनर्बार छत्तीसगढ़ अंचल में माओवादी मैंने सक्रिय हो उठी विगत किसी मास धरी से किसी बड़ हिंसाकांड छत्तीसगढ़ अंचल में देखा मिलू ना तेज पुनर्बार गोटे बड़ हिंसाकांड घटाई माओवादी मैंने जहाँ आप देखुए जो दांतेवाड़ार किरांदुल ठारे जो एनएमडीसी जो लुहा खଣି रही एनएमडीसी माओवादी मैंने आक्रमण कर जहाँ सूचना रही प्राय 13टी ट्रैक्टर जेसीबी एवं हाइवा को माओवादी मैंने पोड़ी पाउस कर सेठारे जो कर्मचारी मैंने रही बर्तमान आतंकित अवस्था रही जो एनएमडीसी जो 3 नंबर प्लांट रही 3 नंबर प्लांट को माओवादी मैंने घेरी रखि सूचना बर्तमान रही तेज एपर्यंत कौन कर्मकर्ता किंबा कर्मचारी कौन प्रकार आक्रमण होना समस्त सुरक्षित थिबा सूचना रही विजयलक्ष्मी। निहाती भाव जो सूचना आपण दौथिले देवव्रत जे सेमाने देखंतु अछंती गोटे मझिरे मझिरे जे सेमाने तांको जो रहिछंती लाल गड़ रही लाल बाहिनी रहिछंती सेमाने एबे भी सेतिके एक्टिव अछंती एवं सेमाने तांकर प्लान प्रस्तुत करछंती बा गोटे देखंतु कोठी ना कोठी काम को विरोध हो बा निजर उपस्थिति जाहिर हेउ किंतु एहा द्वारा मझिरे मझिरे गोटे डरौछंती बा से स्थानीय अंचल रे लोक गोटे मध्य भय सृष्टि करने एभली किछि करूछंती कि कारण वर्तमान समय जदि आमे देखिबा ताले एई रास्ता काम को विरोध हो बा वर्तमान समय जो भली भाव रे माने गाड़ी गुडी को पोड़ी छंती त निहाती भाव रे कोठी ना कोठी से माने गोटे ए प्रकार मेसेज दउछंती बा वार्ता दउछंती। निश्चित भाव में विजयलक्ष्मी आप देखिए गोटे घटना नुह दुईटी घटना आज घटी छत्तीसगढ़ में नारायणपुर ठारे गोटे रास्ता काम को विरोध कर सेठारे ट्रैक्टर जेसीबी और मोटरसाइकल को पोड़ी देइछंती कहुपर माओवादी मैंने सेमानंकर उपस्थिति दर्शाइबा लगी विभिन्न समय एपरी कांड घटाई थांती एवं सेमाने सेही अंचल उपस्थित रही उपस्थिति रही दर्शाइबा लगी ए सब कांड से घटाउछंती। तेबे देखिए जो रास्ता काम को विरोध कर आसुचंती बारंबार से दुर्गम अंचल जो सब अंचल सेमानंकर आड्डा रही था से अंचल रास्ता काम को सेमाने विरोध करिथांती विशेषकर दांतेवाड़ार जो किरंडुल ठारे जो एनएमडीसी लुहा खଣି खदान रही सेठारे मध्ये आक्रमण करचंती पूर्वर मध्य खଣି खदान को माओवादी माने विरोध कर आसुचंती। निश्चित भाव में सेमानकर उपस्थिति जाहिर करबा लगी विभिन्न समय एपरी कांड माओवादी माने घटाइथंती। तेबे दुईटी कांड निश्चित भाव में गोटे काम होची रास्ता काम को विरोध कर घटनाटी घटाइछंती अन्यटी खଣି को विरोध कर घटना घटाइछंती बोले जा स्पष्ट हो सारी विजयलक्ष्मी। निहाती भाव में तो कोठी ना कोठी वर्तमान समय लाल बाहिनी जो कांड घटाई गोटे प्रकार वर्तमान समय जदि आमे देखिबा ताहले स्थानीय लोकंक मध्य गोटे भय सृष्टि करबा पाई सेमाने एभली कांड घटाई थई पारंती वर्तमान समय निजर उपस्थिति को जाहिर करबा पाई। देवव्रत ए घटना पर स्थानीय अंचल रे वर्तमान समय कौन रही परिवेश कौन रही परिस्थिति? निश्चित भाव में देखिए जो किरंदुल एनएमडीसी कथा जदि कहबा सेठारे सीआईएसएफ जवान माने उपस्थित रही पूरा एनएमडीसी को सीआईएसएफ जवान माने सुरक्षा जगाउछंती जहाँ सूचना रही एनएमडीसी रो प्लांट नंबर 3 को माओवादी माने एबे मध्ये घेरी रखिछंती सीआईएसएफ जवान माने सेही अंचल रे वर्तमान कोम्बिंग ऑपरेशन आरंभ कर देइछंती केमिति माओवादी को घोड़ाइबे एवं सेठारे थिबा जंत्रांश जो एनएमडीसी रो प्रॉपर्टी को केमिति सुरक्षा देबे ताहारी ऊपर वर्तमान सीआईएसएफ जवान मानकर तत्परता एवं विशेष कर जो जवान माने जवान मानकर जो प्राधान्यता रही केमिति जो से एनएमडीसी रे मुतयन थिबा किंबा जो काम करुवा जो कर्मचारी मानक केमिति सुरक्षा देबे ताहा वर्तमान सीआईएसएफ जवान मानकर प्राथमिकता बोली कह जाउछि। निहाती भाव में जो सूचना आपड़ दौले देवव्रत धन्यवाद आपंकर तमाम सूचना पाई। लाल बाहिनी जो भाव में लंका कांड घटाई से अधिक सूचना देते प्रतिनिधि देवव्रत साना।